Training question number 10. For today's class, we'll be moving on with area of sector and arc length. And I told you to watch the videos. I hope you all have watched that videos. This topic is not that much. इतना मुश्किल नहीं है, ठीक है? It's all about formulas. So first of all, we're starting with some terminologies. कुछ terminologies से start करते हैं, ठीक है? The first one is the arc. As you can see in this diagram, there is a circle. And the red marking is basically the indication of an arc. ये arc है, ठीक है? And what is basically an arc? An arc is a part of a circumference. Arc को define करने के लिए, it is a part of a circumference. This whole circle is called the circumference. ये circle का circumference है, जिसको हम perimeter भी कहते थे. And arc is only a part of this circumference. Arc is part of the circumference. ये it is shown in a red color. ठीक है, and what about the sector? Sector is this green region. Area of circle formed by two radii and an arc. Radii is basically the plural of radius. This one is the radius, and this one is the radius. This one is basically the arc. So area of sector is basically formed when two radius and an arc is formed. Made. जब एक दो radius और एक arc form होती है, तो the area The area which is formed is called the sector. ठीक है, another thing is the segment. This line is basically called the chord. ठीक है, आपको chord और diameter का फर्क पता है. Chord जो है वो center से पास नहीं होती, और diameter जो है वो हमेशा center से पास होती है. तो this is basically a chord. ये जो blue color की line है, this is a chord. And the area which is formed by the chord and the arc is called the segment. So there are three types of areas. First one is the arc. It is basically a line on the circumference, a part of a circumference. Circumference का छोटा सा कोई भी हिस्सा arc कहलाता है. लेकिन अगर मैं उस arc को दो radius से join कर दूँ, अगर मैं उस arc को दो radius से join कर दूँ, तो that will form a sector. ठीक है? अच्छा, and what about a segment? A segment is an area which is formed by a chord and an arc. ठीक है? तो these were the three terminologies. There are two types of arcs. First one is a minor arc and the second one is a major arc. This angle is called the central angle, which is represented by theta. Theta हमने पहले भी discuss किया था. Theta is just an angle representation, and it should be remembered that this theta should always be in degrees. ये theta हमेशा degrees में होना चाहिए, क्योंकि जिस तरह हर चीज का different वो units होते हैं, इस तरह angle के भी different units होते हैं. तो we are only discussing theta, and the angle or and the unit of theta should be in degrees. ठीक है? अच्छा, अब what is the minor arc? Minor arc is basically a portion of the circumference where the central angle measures less than 180. If the angle, if this angle, central angle is less than 180, then the arc formed will be called the minor arc. When this angle is less than 180 से जब ये छोटा होगा, तो जो एंगल जो आर्क बनेगी, that is called the minor arc. And if the angle, the central angle is greater than 180, the arc which is formed will call the major arc. For example, the red one. देखो ये major arc है, ठीक है? Because this angle is greater than, ये जो angle है, ये जो मैं angle बना रहा हूँ, this angle is greater than 180. क्योंकि आपको पता है, the whole sum is equals to 360. Whole angle 360 होता है, ठीक है? तो you can calculate the angle. अगर मैं ये वाला angle दे दूँ, तो you can calculate it by subtracting it with 360. 360 में से minus करोगे, नीचे वाला angle आ जाएगा. लेकिन for that अभी से इतना याद रखना है कि what is the minor arc? Minor arc अगर central angle 180 से छोटा है, तो जो arc बनेगी वो minor arc होगी. अगर जो central angle है that is greater than 180, then the angle will be formed, then the arc will be formed, will be called as the मेजर आर. ठीक है, इट्स जस्ट एन एक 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 रिप्रेजेंटेशन भी दी हुई है पाए कि ये पिज्जा है, इसमें से मैंने स्लाइस निकाल ली है. ठीक है, तो दिस स्लाइस हैज टू आर्क्स. पहली जो है वो माइनर आर्क है, बिकॉज द पोर्शन द एंगल इज ग्रेटर देन, एंगल इज लेस देन 180, और अदर आर्क इज ग्रेटर देन 180, सो वो मेजर आर्क हो गई. तो दैट वॉज अ ब्रीफ थ्योरी. ये थोड़ी सी थ्योरी थी, कुछ टर्मिनोलॉजी थी जो कि उन वीडियोज में थी, जो कि मैंने इधर डिस्कस करनी थी. नाउ जस्ट मूव ऑन. बिल्कुल बिल्कुल, रिकैप दे देता हूँ. रिकैप में बस हमने सिर्फ ये टर्मिनोलॉजीज डिस्कस की हैं. कुछ वीडियोस मैंने आपको देखने के लिए बोली थी, तो आई होप यू हैव ऑल वॉच दैट वीडियोस.
We have just discussed some terminologies. We started with the arc. Arc is part of a circumference. A sector is an area which is formed by two radius and an arc. ये green वाला ये basically sector है आपका. And this is a segment. And this line is called the chord. Area which is formed by a chord and a segment is called a. The area which is formed by a chord and an arc is called a segment. तो ये तीन टर्मिनोलॉजी हमने डिस्कस की थी. आर्क्स हैज टू टाइप्स. फर्स्ट वन इज द माइनर आर्क एंड द सेकंड वन इज द मेजर आर्क. माइनर आर्क के लिए मैंने ये बोला था कि दिस एंगल इज कॉल्ड द सेंट्रल एंगल. ये हमेशा डिग्रीज में होना चाहिए. अगर ये एंगल 180 से छोटा है तो जो आर्क फॉर्म होगी दैट इज कॉल्ड द माइनर आर्क. एंड इफ दिस एंगल इज ग्रेटर देन 180 द आर्क व्हिच इज फॉर्म विल कॉल्ड द मेजर आर्क. बस ये दो चीजें हमने अभी डिस्कस की है. नाउ जस्ट लेट्स मूव ऑन टू द फॉर्मूलाज. वी हैव टू डिस्कस थ्री फॉर्मूलाज और हर फॉर्मूले के दो दो क्वेश्चंस हैं. तो वी विल बी डीलिंग विद सिक्स क्वेश्चंस इन दिस क्लास. तो फर्स्ट द फर्स्ट फॉर्मूला इज द आर्क लेंथ. आर्क लेंथ इज बेसिकली सिंस दिस कंप्लीट एरिया इज 2 पाई आर. द सर्कमफेरेंस ऑफ अ सर्कल इज 2 पाई आर एंड वी हैव टू फाइंड द पार्ट ऑफ दिस सर्कमफेरेंस. सो वी विल मल्टीप्लाई आर एंगल व्हिच इज इक्वल्स टू सेंट्रल एंगल थीटा अपॉन 360 बिकॉज दिस टोटल एंगल इज 360. And we have to find specific angle. We are given within a specific angle, theta divided by 360 multiplied by 2 pi r. 2 pi r से इसलिए multiply कर रहे हैं because we have to find the arc length. Arc length is this part only, and this total part is 2 pi r. तो ये इसको बिल्कुल उसी तरह समझ लो कि this angle divided by total angle and this part divided by total part. So your formula will be theta. सेंट्रल एंगल की जगह थीटा भी लिख सकते हो. थीटा डिवाइडेड बाय टोटल एंगल. टोटल एंगल कितना होता है 360 मल्टीप्लाई बाय दिस 2 पाई आर. इन ऑर्डर टू फाइंड द आर्क लेंथ यू हैव टू मल्टीप्लाई दिस दिस फैक्टर बाय 2 पाई आर. और अगर यही चीज मैं तुम्हें एरिया ऑफ सेक्टर में बताऊं तो यही एंगल का बिल्कुल फैक्टर सेम ही है. यू जस्ट हैव टू मल्टीप्लाई इट विद पाई आर स्क्वायर. सिर्फ ये चीज एक चेंज है बस. फॉर आर्क लेंथ you have to multiply it with 2 pi r and for area of sector you have to multiply it with pi r square. Bas dono formulas mein sirf yahi cheez different hai. Ye theta upon 360 hai. This theta is basically our central angle. Ye hamesha aapko given hoga. Theek hai. Minor arc kya hoti hai? Angle arc which is formed when your central angle is less than 180. Major arc kya hoti hai? Arc which is formed when your central angle is greater than 180. तो ये दो चीजें याद रखनी है क्योंकि क्वेश्चन में ये टर्मिनोलॉजीज पूछी जा सकती है. ये find the arc length of the minor arc, find the arc length of the major arc. तो you have to be sure about the minor arc and the major arc. Angles आपको बिल्कुल दिए हुए होंगे क्योंकि angles के अलावा हम लोग ये चीज find out नहीं कर सकते. तो your formula is arc length is equals to central angle upon 360 multiplied by 2 pi r. If we are going for area of sector, area of sector will be theta upon 360 multiplied by pi r square. ये दो formulas थे. इतने सारे formulas में ये दो formulas और आ जाएंगे. And if you want to find the perimeter of the sector, तो perimeter is this total area. ये perimeter है पूरा. यहाँ से start होगा. And then I will have to go here and then will have to go here. तो ये तीन वो आएंगी circle. ठीक है. This one is the radius and this is the arc length. So if I am interested in finding out the perimeter of the sector, अगर मुझे सेक्टर का perimeter find out करना है तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा? Radius plus arc length. ठीक है. और arc length का formula वही होगा जो मैंने ऊपर use किया. Theta upon 360 multiplied by 2 pi r. ठीक है. तो हमें तीनों काम करना है. We have to find the arc length. हमें arc length भी find करनी है. हमें area of sector भी find करना है. And we have to find the perimeter of sector also. बिल्कुल. आई विल इंशाल्लाह रिकॉर्डेड रिकॉर्ड हो रही है. इंशाल्लाह अपलोड कर दूंगा इसको. ठीक है. तो शैल वी मूव ऑन विद द क्वेश्चंस. अब थोड़े से क्वेश्चंस सॉल्व कर लेते हैं बिकॉज द फॉर्मूलाज अब आर वेरी मच इजी. सो वी आर मूविंग विद द क्वेश्चन. द फर्स्ट क्वेश्चन इज ऑन योर स्क्रीन राव. आई होप यू कैन सी दिस क्वेश्चन. इन यू हैव टू बी रेडी. टेक आउट योर पैम्फलेट्स निकाल लो, रफ कॉपीज निकाल लो, स्टेशनरी निकाल लो. Or the first question is you have to find the area of sector of this figure. The central angle is given 80 degree and the radius is 12. It's up to you to write the unit. Apni marzi se koi bhi wo likh lo, unit centimeter likh lo. Theek hai. And now just put the formula. Isme formula putting karni hai. Theek hai. You know that we have to find the area of sector.
एरिया ऑफ सेक्टर फाइंड आउट करना है तो वी नो दैट द फॉर्मूला फॉर द एरिया ऑफ सेक्टर इज थीटा अपॉन 360। एंड माय थीटा इज, मेरा जो सेंट्रल एंगल है दैट इज इक्वल टू 80 डिग्री। ठीक है, द सेंट्रल एंगल इज इक्वल टू 80 डिग्री डिवाइडेड बाय 360 एंड देन यू हैव टू मल्टीप्लाई इट विद पाई आर स्क्वायर सिंस वी हैव टू फाइंड द एरिया ऑफ सेक्टर एंड वी नो दैट द रेडियस इज 12। ठीक है, जल्दी से मुझे जरा इसकी कैलकुलेशन करके इसकी वैल्यूज बता दो। यू जस्ट हैव टू पुट द वैल्यूज, सिर्फ वैल्यूज पुट करनी है, थोड़ा सा कैलकुलेटर यूज करना है। मुझे आंसर बता दो जल्दी से, फिर हम लोग देखते हैं क्या आंसर आ रहा है। स्क्रीन क्लियर है, वॉइस क्लियर है, ये फॉर्मूला समझ में आ गया है? थीटा इज बेसिकली एन एंगल, एंगल रिप्रेजेंटेशन है। एंगल रिप्रेजेंट करने के लिए हम थीटा यूज करते हैं, जैसे स्पीड के लिए एस होता है, डिस्टेंस के लिए डी होता है, टाइम के लिए टी होता है, इसी तरह थीटा को रिप्रेजेंट करने, एंगल को रिप्रेजेंट करने के लिए हमारे पास थीटा है और थीटा मस्ट बी इन डिग्री। ठीक है, इस फॉर्मूले में जब भी आप थीटा यूज करोगे तो वो डिग्रीज में होगा। अभी आप बोलोगे सर डिग्री के अलावा भी बहुत सारे थीटा के वो हमारे पास यूनिट्स होते हैं, लेकिन वो अभी इस क्लास में यूज नहीं करेंगे, आगे यूज करेंगे। लेकिन फॉर नाउ ऑन अभी के लिए सिर्फ इतनी चीज याद रख लो कि हमें थीटा डिग्रीज में रखना है। सर आई थिंक 37.704 सेक्टर एरिया कह रहे हो, चलो देखते हैं। 1.256, 90.4342, चलो लेट्स जस्ट सी व्हाट इज द आंसर। तो वी हैव टू फाइंड द एरिया ऑफ सेक्टर एंड एरिया ऑफ सेक्टर इज रिप्रेजेंटेड बाय द फॉर्मूला थीटा अपॉन 360 मल्टीप्लाई बाय पाई आर स्क्वायर। थीटा इज 80 डिग्री, 80 डिवाइड बाय 360 मल्टीप्लाई बाय पाई, पाई इज 3.142। एंड योर रेडियस इज 12, सो 12 स्क्वायर इज 144 एंड योर आंसर इज 100.48 सेंटीमीटर स्क्वायर। ये तो किसी का भी नहीं आया, ऐसा कैसे भाई, किसी को यहाँ एक सही, हमार का सही आया और हमार ने सही आंसर बता दिया। अब्दुल्ला वेरी गुड, अजान सही आंसर आया, बिल्कुल 100.48 सेंटीमीटर स्क्वायर इज द राइट यूनिट बिकॉज दिस इज 12 सेंटीमीटर रेडियस। बाकी आंसर क्या है जल्दी जल्दी बताओ, यही आंसर आ रहे हैं सबके? ठीक है, यू जस्ट हैव टू पुट द वैल्यूज, सारी चीजें हमारे सामने है, वैल्यूज हमारे सामने, रेडियस इज 12, थीटा इज 80 डिग्री, आंसर बताओ मुझे। ठीक है, सबके आ गए आंसर 100.48 से, आगे बढ़े। शेल वी मूव ऑन, वी विल मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। ठीक है, इस क्वेश्चन में यू हैव टू फाइंड द एरिया ऑफ सेक्टर। ठीक है ठीक है ठीक है, इजी था। चलो अब जरा दूसरा क्वेश्चन करते हैं, दूसरे क्वेश्चन में थोड़ा सा चेंज है। दूसरे क्वेश्चन में आई विल गिव यू द एरिया, एरिया मैं दूंगा, थीटा खुद निकालना होगा। ठीक है, सिर्फ फॉर्मूला चेंज करना है, सिर्फ फॉर्मूला चेंज करना है। दिस इज योर क्वेश्चन नंबर टू, इन दिस क्वेश्चन एरिया ऑफ सेक्टर इज गिवन टू यू, दिस इज क्वेश्चन नंबर टू। जी रिदा, यही आंसर है 100.48 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो आई होप सबका यही आंसर आया होगा। वी आर नाउ मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। इन दिस क्वेश्चन एरिया ऑफ सेक्टर इज गिवन टू अस। ठीक है, पिछले वाले क्वेश्चन में यू हैव टू फाइंड द एरिया ऑफ सेक्टर, तो इस क्वेश्चन में एरिया ऑफ सेक्टर इज गिवन टू यू एंड यू हैव टू फाइंड द सेंट्रल एंगल दैट इज थीटा। फॉर्मूला विल बी सेम, वही फॉर्मूला यूज करोगे बिल्कुल। ठीक है, जस्ट चेंज द, सिर्फ शिफ्ट करना है, सब्जेक्ट चेंज करना है। लास्ट वाले फॉर्मूले में सब्जेक्ट एरिया था, इस वाले फॉर्मूले में सब्जेक्ट को थीटा बनाओ और जल्दी से मुझे आंसर बताओ। वही फॉर्मूला यूज करना है बिल्कुल, थीटा अपॉन 360 मल्टीप्लाई बाय पाई आर स्क्वायर, योर रेडियस इज 7 सेंटीमीटर एंड योर एरिया इज 50 सेंटीमीटर स्क्वायर, यू हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ थीटा, थीटा की वैल्यू फाइंड करनी है। फॉर्मूला विल बी द सेम, वही फॉर्मूला यूज करना है, सिर्फ उसकी एप्लीकेशन है। ठीक है, जल्दी से मुझे आंसर बताओ, वैल्यू पुट करो, मुझे थीटा की वैल्यू बताओ। जी भाई, 100.4 एक आर्क लेंथ है, लार्जेस्ट आर्क लेंथ नहीं है, एरिया ऑफ सेक्टर है यार, आर्क लेंथ अभी फाइंड नहीं कर रहे, एरिया ऑफ सेक्टर है 100.48 सेंटीमीटर स्क्वायर, बिल्कुल ऐसे ही है। अब ये वाला क्वेश्चन सॉल्व करो, ये वाला क्वेश्चन सॉल्व करो, इसमें द फॉर्मूला विल बी द सेम।
द फॉर्मूला विल बी द सेम, फॉर्मूला बिल्कुल सेम होगा, ठीक है, यू जस्ट हैव टू फाइंड द यार ये वाला जो फॉर्मूला है ना, ये एरिया ऑफ सेक्टर का है, अभी हम आर्क लेंथ पे नहीं आए, अभी हम आर्क लेंथ पे नहीं आए, अभी हम एरिया ऑफ सेक्टर पे आए। जब भी एरिया ऑफ सेक्टर की बात होगी ना, तो हमारा जो फॉर्मूला होगा उसमें पाई आर स्क्वायर आएगा, क्योंकि सर्कल का एरिया पाई आर स्क्वायर होता है। तो एरिया ऑफ सेक्टर निकालने के लिए मुझे थीटा अपॉन 360 को पाई आर स्क्वायर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अभी हम लोग आर्क लेंथ पे नहीं आए, अभी हम एरिया ऑफ सेक्टर पे है, तो एरिया ऑफ सेक्टर से ये वाला फॉर्मूला यूज करो, देखते हैं इसका आंसर क्या है। अच्छा, इन दिस क्वेश्चन एरिया हमें दिया हुआ था 50 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है, थीटा की वैल्यू हमें निकालनी थी, रेडियस हमारे पास 7 था, तो हमें सिर्फ शिफ्टिंग करनी थी, और वी हैव टू यूज आर कैलकुलेटर्स, एंड द आंसर इज इक्वल्स टू 117, अगर राउंड ऑफ कर दो तो बिल्कुल 117 डिग्री इज योर आंसर। अमार आंसर बिल्कुल सही है, रेदा आंसर सही है, जी मुर्तजा बिल्कुल आंसर सही है, डिग्रीज में आएगा बिल्कुल सही है, सफीउल्ला आंसर सही है, रबिया योर आंसर इज करेक्ट, जी बिल्कुल। और आंसर्स का है बाकी का, हानी किधर है, हानी सलीना मारिया आंसर्स का है, मोहसिन 117, हुमैज आज भी नहीं है। ये टॉपिक बहुत इजी है, इसमें सिर्फ फॉर्मूला है, बस सिर्फ फॉर्मूला है, यू जस्ट हैव टू अंडरस्टैंड द फॉर्मूला। आर्क लेंथ का एक फॉर्मूला है और जो एरिया ऑफ सेक्टर का एक फॉर्मूला है। जी बिलाल 117 इज योर आंसर, हुमैज सही याद है, बिल्कुल ठीक है, ठीक है, बिलाल फरूक है ये या फिर ये, हाँ बिलाल फरूक, ठीक है हसन, वेरी गुड, जल्दी से सर 360 कहाँ गया, 360 डिवाइड हो गया, उधर जाके 50 से मल्टीप्लाई हो गया यार। अगर आप इस क्वेश्चन की बात करो तो 360 विल गो ऑन द अदर साइड एंड इट विल बी गेट मल्टीप्लाइड बाय 50, 50 के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा। इस फॉर्मूले को चेंज कर लो, इसको थीटा सब्जेक्ट बना लो। क्वेश्चन नंबर 2 में यू हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ थीटा, आपको थीटा की वैल्यू फाइंड करनी है, तो आप क्या करोगे, इसका सब्जेक्ट चेंज करके थीटा बना लो, 360 को वहां भेज दो, एरिया को मल्टीप्लाई कर दो 360 से और फिर सबको डिवाइड कर दो पाई आर स्क्वायर से, तो आपके पास थीटा की वैल्यू आ जाएगी। सब्जेक्ट चेंज करना पड़ेगा, फॉर्मूला वही है, सब्जेक्ट चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये दो क्वेश्चंस थे जिसमें वी हैव टू फाइंड द एरिया ऑफ सेक्टर, पहले वाले क्वेश्चन में एरिया ऑफ सेक्टर वॉज गिवन टू यू, यू हैव टू फाइंड एरिया ऑफ सेक्टर फाइंड करना था, अगले वाले क्वेश्चन में एरिया ऑफ सेक्टर आपको आप गिवन था एंड यू हैव टू फाइंड द सेंट्रल एंगल, ऐसा यही आएगा। थोड़ा सा उसको आराम आराम से बैठ के सॉल्व करोगे ना, स्टेप वाइज, एकदम डायरेक्ट कैलकुलेटर में डालोगे कैलकुलेटर गलती कर देता है, तो आप स्टेप वाइज सॉल्व करोगे यही आंसर आएगा, यही आंसर आएगा, देख लो कैलकुलेशन आपके सामने स्क्रीन पे हुई भी है, ठीक है। स्क्वायर 49 होता है, पहले 49 को मल्टीप्लाई कर लो 3.14 से और फिर जो है ये 360 को वहां भेज के मल्टीप्लाई करो, इन्होंने डिवाइड कर दिया डायरेक्ट, इन्होंने क्या किया 49 मल्टीप्लाई बाय 3.14 और जो भी आंसर आया उसको 360 से डिवाइड कर दिया, तो आपका आंसर आ गया 0.427, आप भी करके देख लो इसी तरह, और फिर इस 0.427 को दूसरी साइड पे भेजो 50 के साथ डिवाइड कर दो एंड योर आंसर विल बी इक्वल टू 117 डिग्री। चलो इट्स टाइम फॉर सम क्वेश्चंस ऑन आर्क लेंथ, आर्क लेंथ पे आ जाते हैं, ठीक है, ये दो क्वेश्चंस एरिया ऑफ सेक्टर के थे, अब जरा आर्क लेंथ पे आ जाते हैं, आर्क लेंथ का क्वेश्चन इज इन फ्रंट ऑफ यू, स्क्रीन पे आ गया आर्क लेंथ का क्वेश्चन, और जल्दी से मुझे आर्क लेंथ बता दो, आर्क लेंथ का फॉर्मूला रिवाइज कर लेते हैं एक बार, द फॉर्मूला फॉर द आर्क लेंथ, आर्क लेंथ का फॉर्मूला मैं दिखा देता हूं तुम लोगों को, ठीक है, दिस इज योर फॉर्मूला फॉर द आर्क लेंथ, जो यू जस्ट हैव टू पुट द वैल्यूज, सिर्फ वैल्यूज पुट करनी है एंड देन टेल मी, बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है, यही फॉर्मूला है मुर्तुजा, एंड द फॉर्मूला इज ऑन योर स्क्रीन एज वेल, यू जस्ट हैव टू पुट द वैल्यूज, थीटा की जगह पे यू हैव टू पुट 80 डिग्री, ठीक है, और रेडियस आपका 12 दिया हुआ है, जस्ट फाइंड द आर्क लेंथ, आर्क लेंथ की वैल्यू बता दो, फॉर्मूला सिर्फ फॉर्मूला याद रखना है इसमें, बस इस टॉपिक में और कुछ नहीं है, जल्दी से मुझे आंसर बता दो। टू हंड्रेड 1.06 सेंटीमीटर, सेंटीमीटर लिख लो इसको, ठीक है रिदा 339, और बताओ और बताओ और बताओ जल्दी से, फिर मैं दिखाता हूँ आंसर क्या है, जस्ट टेल मी व्हाट इज द आंसर देन आई विल शो यू, और आंसर्स किधर है,
16.75 सेंटीमीटर, वेरी गुड। आरएज, ये आरएज है या फिर शावेज है? मुर्तुजा आपका आंसर बहुत ज्यादा आ रहा है। जस्ट यूज द राइट फॉर्मूला, ये 2 पाई आर वाला है, ये आर्क लेंथ वाला है। बिल्कुल 16.75 इज द राइट आंसर, शाबाश। ये आर्क लेंथ वाला फॉर्मूला है, यू हैव टू रिमेंबर दिस। इन ऑर्डर टू फाइंड द आर्क लेंथ यू हैव टू मल्टीप्लाई इट विद 2 पाई आर। अगर एरिया ऑफ सेक्टर आएगा तो पाई आर स्क्वायर। इसको याद करने का एक और भी तरीका है, एरिया ऑफ सेक्टर का मतलब है कि सर्कल का पार्ट है ना, सेक्टर सर्कल का पार्ट है तो एरिया के लिए पाई आर स्क्वायर, और आर्क लेंथ जो है वो सर्कमफेरेंस का पार्ट है तो उसके लिए 2 पाई आर। तो इसको इस तरह याद रख लोगे तो ये फॉर्मूलाज बड़े आसान हो जाएंगे। बिल्कुल 16.75 इज द राइट आंसर, ऐसे ही है, बिल्कुल 16.75 आ रहा है, बिल्कुल ठीक है। इसकी कैलकुलेशन देख लेते हैं। ससी यू आर लेट, जल्दी आओ ससी, पूरा टॉपिक निकल गया है। चलो इसकी कैलकुलेशन देख लेते हैं, एंड यू जस्ट हैव टू पुट द वैल्यूज एंड योर राइट आंसर 16.8 सेंटीमीटर। अगर राउंड ऑफ करोगे तो 16.75, बिल्कुल ठीक है सारे, ऐसे ही है, बस सिर्फ फॉर्मूला है, ठीक है। जल्दी से इसका एक और क्वेश्चन करते हैं जिसमें आपको आर्क लेंथ दी हुई होगी एंड यू हैव टू फाइंड थीटा। इस क्वेश्चन को आगे बढ़ जाओ, ये समझ में आ गया, फॉर्मूला को यूज करना है बस। आगे बढ़ जाओ, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आए। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं जल्दी से। अच्छा, दिस इज योर नेक्स्ट क्वेश्चन, एंड इन दिस क्वेश्चन यू आर गिवन विद द आर्क लेंथ। आर्क लेंथ आपको दी हुई है 20 सेंटीमीटर एंड यू आर प्रोवाइडेड विद द सेंट्रल एंगल दैट इज 110 डिग्री। यू हैव टू फाइंड द रेडियस, रेडियस फाइंड करना है। फॉर्मूला बिल्कुल वही है, ठीक है। आर्क लेंथ दी है तो आर्क लेंथ का फॉर्मूला यूज करेंगे। आर्क लेंथ का फॉर्मूला क्या है? थीटा अपॉन 360 मल्टीप्लाई बाय 2 पाई आर, वही फॉर्मूला यूज करेंगे। एंड वी हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ आर। जल्दी से मुझे बता दो क्या वैल्यू आ रही है आर की, वही फॉर्मूला यूज करना है बिल्कुल, ठीक है। द फॉर्मूला विल बी द सेम, यही फॉर्मूला बिल्कुल यूज करेंगे। एंड इन दिस टाइप वी हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ आर, आर की वैल्यू फाइंड करनी है। चलो द आर्क लेंथ इज 20 सेंटीमीटर, सो एस विल बी 20, थीटा विल बी 110 एंड यू हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ आर। उमेश आ गए, बहुत लेट आया उमेश, टॉपिक निकल गया सारा। जल्दी से ये फॉर्मूला अभी वाला क्वेश्चन स्टार्ट करो, फिर वो मैं बाद में रिवाइज करा दूंगा उसको। 10.4 सेंटीमीटर इज योर आंसर, 10.4 रेडियस आ रहा है, देख लेते हैं क्या आंसर आ रहा है। एक ही आया अभी तक, आई थिंक 20.4, 10.4, ठीक है 10.4 ही आ रहा होगा फिर, और किसी का आ रहा है? अच्छा देखते हैं, 10.4 इज द आंसर, इज द आंसर 10.4, 10.4, 10.4, 10.4, 10.4 एंड योर आंसर इज 10.4 मीटर और सेंटीमीटर, इट डिपेंड्स अपॉन यू। जो यूनिट आप रेडियस का यूज कर रहे हो वही बिल्कुल यूनिट जो है वो हम यूज करेंगे। सो दैट वाज ऑल अबाउट द फॉर्मूलाज, सिर्फ फॉर्मूलाज की बात थी, ठीक है। वी जस्ट हैव टू यूज द राइट फॉर्मूला। अगर आर्क लेंथ पूछ रहा है तो वी हैव टू मल्टीप्लाई इट विद 2 पाई आर, और अगर एरिया ऑफ सेक्टर पूछ रहा है तो वी हैव टू मल्टीप्लाई इट विद पाई आर स्क्वायर, ठीक है। तो वी हैव कैलकुलेटेड द एरिया ऑफ सेक्टर, एरिया ऑफ सेक्टर के 2 क्वेश्चंस कर लिए हमने, आर्क लेंथ के 2 क्वेश्चंस कर लिए। अब जरा एक क्वेश्चन पेरीमीटर का कर लेते हैं, ठीक है। वी हैव टू फाइंड द पेरीमीटर ऑफ द सेक्टर। तो एक क्वेश्चन उसका भी देख लेते हैं, दिस इज अ क्वेश्चन, इसको जो है वो बिल्कुल साथ साथ सॉल्व करते हैं। चलो दिस इज क्वेश्चन नंबर 5, ये क्वेश्चन नंबर 5 है। एक क्वेश्चन हम लोग मिलके सॉल्व करेंगे, फिर एक क्वेश्चन की तुम लोग प्रैक्टिस करोगे तो फिर ये 6 क्वेश्चन हो जाएंगे, ठीक है। चला स्टार्ट, आगे बढ़ू। 120 क्या आ रहा है ये? 10.4 इज द राइट आंसर, ठीक है। चलो द नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 5 इज दैट वी हैव टू फाइंड द पेरीमीटर ऑफ द सेक्टर। हमने आर्क लेंथ स्टार्ट की थी, हमने हमने स्टार्ट में एरिया ऑफ सेक्टर फाइंड किया पहले, उसके बाद हमने आर्क लेंथ फाइंड किया। अब दिस टाइम वी आर ऑन पेरीमीटर ऑफ सेक्टर एंड वी डिस्कस दैट द पेरीमीटर ऑफ सेक्टर कैन बी फाउंड आउट, क्योंकि पेरीमीटर इज दिस रीजन, दिस रीजन आर्क, आर्क लेंथ प्लस दिस रेडियस एंड प्लस दिस रेडियस। सो इन ऑर्डर टू फाइंड द पेरीमीटर ऑफ सेक्टर वी हैव टू फाइंड द आर्क लेंथ फर्स्ट एंड देन वी विल एड द रेडियस 2 टाइम्स। रेडियस को 2 टाइम्स एड कर देंगे तो हमारे पास जो है वो आर्क लेंथ आ जाएगी, ठीक है। दिस इज योर रेडियस, दिस इज योर रेडियस
एंड दिस इज योर आर्क लेंथ, ठीक है. तो द रेडियस इज 5 एंड द सेंट्रल एंगल इज 110 डिग्री. सो इन ऑर्डर टू फाइंड द पेरीमीटर वी फर्स्ट हैव टू फाइंड द आर्क लेंथ. पहले हमें आर्क लेंथ फाइंड करनी पड़ेगी. और वी नो दैट द फॉर्मूला फॉर द आर्क लेंथ इज, आर्क लेंथ का फॉर्मूला वही है बिल्कुल, थीटा अपॉन 360 मल्टीप्लाई बाय 2 पाई आर. वही फॉर्मूला बिल्कुल अब यूज करेंगे, ठीक है. मैंने पहले रिप्लेस कर दिया वो फॉर्मूला, मैंने वो फॉर्मूला रिप्लेस कर दिया. पी इज इक्वल टू थीटा अपॉन 360 मल्टीप्लाई बाय 2 पाई आर प्लस रेडियस प्लस रेडियस. नाउ आई जस्ट हैव टू पुट द वैल्यूज. द रेडियस इज 5. अब मुझे सिर्फ वैल्यूज पुट करनी है बस, ठीक है. देखो मैंने वैल्यूज पुट कर दी. 110 इज द सेंट्रल एंगल, तो मैंने थीटा की जगह पे 110 पुट कर दिया. उसके बाद आर इज 5, तो मैंने आर की जगह पे 5 पुट कर दिया. और फिर रेडियस 2 टाइम्स ऐड कर दिया, ठीक है. उसके बाद सिर्फ कैलकुलेटर यूज करना है. कैलकुलेटर यूज करने के बाद जो मेरे पास पेरीमीटर आ रहा है दैट इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू 19.6 मीटर. ऐसे ही है हमारे यहाँ. वेरी गुड. ये टॉपिक बहुत इजी है, इसीलिए मैंने उसको आज मतलब सिर्फ फॉर्मूला पुटेंगे, ठीक है. जस्ट हैव टू पुट द फॉर्मूला. बाकी सारे टॉपिक से बहुत इजी है. द कैलकुलेशन इज इन फ्रंट ऑफ यू. कैलकुलेशन है सामने बिल्कुल. यू जस्ट हैव टू यूज द कैलकुलेटर. पाई की वैल्यू 3.142 ले लो. 19.5 इज द राइट आंसर. 19.5 मीटर इज बेसिकली द पेरीमीटर ऑफ दिस सेक्टर. मतलब पेरीमीटर का मतलब है दिस टोटल डिस्टेंस, यहां से लेके यहां तक, फिर घूम के ऐसे आर्क लेंथ और दिस वन, ठीक है. तो पेरीमीटर इज द आउटसाइड बाउंड्री, जैसे हमने पहले भी डिस्कस किया था, ठीक है. तो यू जस्ट हैव टू पुट द वैल्यूज एंड फाइंड द आंसर. फॉर्मूले याद हो जाएंगे. ये मैंने यहाँ फॉर्मूला, ये ऊपर जो लिखा है देखो टॉप ऑफ द स्क्रीन, ये वाला यूज किया है. पेरीमीटर इज इक्वल टू आर्क लेंथ, क्योंकि मुझे पता है पेरीमीटर होता क्या है. आई हैव टू वॉक ऑन द आउटसाइड बाउंड्री. आउटसाइड बाउंड्री पे वॉक करनी है. तो दिस इज द आर्क लेंथ, दिस इज द रेडियस एंड दिस इज द रेडियस. तो अगर तीनों को ऐड कर दूंगा तो आई विल गेट द पेरीमीटर ऑफ दिस आर्क. तो मैंने वो टॉप वाला फॉर्मूला जो लिखा है, पेरीमीटर इज इक्वल टू आर्क लेंथ प्लस रेडियस प्लस रेडियस. आई हैव यूज्ड दिस फॉर्मूला. फर्स्ट आई कैलकुलेटेड द आर्क लेंथ बाय द फॉर्मूला थीटा अपॉन 360 मल्टीप्लाई बाय 2 पाई आर. और फिर द रेस्ट इज द कैलकुलेशन. सारी वैल्यूज मैंने पुट की. अब ये क्वेश्चन अगर हो गया है, ये क्वेश्चन हो गया, तो एक प्रैक्टिस का क्वेश्चन दे रहा हूं तुम लोग को, जल्दी से उसको सॉल्व कर लो. इफ दिस इज डन, अगर ये हो गया तो आगे बढ़े. चलो चलो, दिस इज योर नेक्स्ट क्वेश्चन. एंड इन दिस क्वेश्चन यू अगेन हैव टू फाइंड द पेरीमीटर ऑफ द सेक्टर. पेरीमीटर ऑफ सेक्टर फाइंड करना है. एवरीथिंग इज गिवन टू यू. द रेडियस इज 8 किलोमीटर. द सेंट्रल एंगल इज 52. जस्ट यूज द फॉर्मूला, पुट द वैल्यूज एंड टेल मी द आंसर. प्रैक्टिस क्वेश्चन हो गया ये. जल्दी से पहले थोड़े और आंसर आ जाए. सारे 23.26, ठीक है, यही आंसर होगा बिल्कुल. और आंसर आए कुछ, मीटर आएगा वो देखो किलोमीटर में है यूनिट, इसका यूनिट किलोमीटर होगा, ठीक है. जस्ट फोकस ऑन द यूनिट ऑफ द रेडियस. रेडियस के यूनिट पे फोकस करो. योर आर्क लेंथ भी रेडियस पे. योर आर्क लेंथ विल ऑल्सो बी इन किलोमीटर एंड योर पेरीमीटर विल ऑल्सो बी इन किलोमीटर. 23.36 किलोमीटर इज द राइट आंसर. आई गेस राउंड ऑफ करने के बाद भी 23 आ रहा है. तो नाउ वी विल जस्ट मूव ऑन द वर्किंग. एक बार वर्किंग देख लेते हैं इसकी. राइट आंसर, ठीक है. तो ये टॉपिक बहुत इजी सा था, बस यू हैव टू जस्ट यूज द फॉर्मूलाज याद करने हैं. फॉर्मूला जल्दी से एक बार रिवाइज कर लेते हैं, उसके बाद इस क्लास को वाइंड अप करते हैं. बस ऑलमोस्ट क्लास का टाइम भी हो गया है, ठीक है. इंशाल्लाह क्वेश्चन नंबर 10 जो है वो मेरे पास है, मुझे पता है. आई हैव टू एक्सप्लेन क्वेश्चन नंबर 10 ऑफ एक्सरसाइज 20, वो मैं एक्सप्लेन कर दूंगा. बिल्कुल ऐसा ऐसे ही है, ऐसे ही है. 23.2 ही आंसर है किलोमीटर में. अयान आंसर आ गया है. अयान किधर है?
आई विल गेट सम वर्कशीट इन द होमवर्क। होमवर्क में इसी तरह के क्वेश्चंस होंगे आसान से, इसको जल्दी से वाइंड अप करो करके, टॉपिक बड़ा इजी था ये। इसी तरह के क्वेश्चंस बिल्कुल होमवर्क में दूंगा, एक वर्कशीट में इसको प्रिंट करके सॉल्व कर लेना, या उसको रफली ड्रॉ करके कॉपी में सॉल्व कर लेना। ठीक है, 23.2 आंसर आया, ठीक है, हाँ जी, किलोमीटर में आंसर आ गया। जल्दी से एक बार रिवाइज कर लेते हैं, ठीक है, साथ साथ रिवाइज कर लो। आर्क इज द पार्ट ऑफ द सर्कमफेरेंस, और सेक्टर हमने देख लिया कि इट इज फॉर्म बाय एन आर्क एंड टू रेडियस, ठीक है। उसके बाद हमने सेगमेंट भी देख लिया था, सेगमेंट का भी फिलहाल हमारे पास कोई काम नहीं है, लेकिन वी विल बी यूजिंग इट इन द नेक्स्ट क्लास। तो सेगमेंट इज एन एरिया विच इज फॉर्म बाय अ कॉर्ड एंड एन आर्क। हमारे पास टू टाइप्स की आर्क है, द फर्स्ट वन इज द माइनर आर्क एंड द सेकेंड वन इज द मेजर आर्क। माइनर आर्क कब फॉर्म होती है? अच्छा एक काम करते हैं, चलो आरे जल्दी से अपना स्पीकर ऑन करो, अपना माइक्रोफोन ऑन करो, मुझे बताओ व्हाट इज माइनर आर्क। मोहम्मद आरिज खान, क्लास 8D, यू जस्ट हैव टू अनम्यूट योर माइक्रोफोन, माइक इज नॉट वर्किंग। अच्छा एहसन है, एहसन जफर है हमारे पास, 8E, एहसन जफर। अच्छा एहसन है, एहसन आर यू लिसनिंग टू मी, आवाज आ रही है मेरी? एहसन का भी लगता है माइक्रोफोन वर्क नहीं कर रहा है। मोहसिन है हमारे पास, मोहसिन आर यू देयर? सर हाँ बोलो बोलो, माइक्रोफोन ऑन करो। यस माइनर आर्क इज अ पोर्शन ऑफ अ वेरी गुड सर्कमफेरेंस वेरी विद द गुड। सेंट्रल एंगल मेजर हाँ लेस देन 180 डिग्रीज। इज दिस ओएस? यस हुए साहब आई यू, कैसे हो, तबीयत ठीक है आपकी? फाइन चलो जी। ठीक है, वेरी गुड वेरी गुड, शाबाश। अब जल्दी से मारिया मुझे बताओ व्हाट इज द मेजर आर्क, मारिया 8C। मारिया आर यू देयर? मारिया नहीं है, चलो रिदा है, रिदा 8D, और सॉरी 8C की रिदा फातिमा, 8C, आर यू देयर रिदा? सर अ मेजर आर्क इज एक्चुअली अ प्रोपोर्शन ऑफ सर्कमफेरेंस व्हिच इज ग्रेटर देन 180। ठीक है, जब सेंट्रल एंगल ग्रेटर देन 180 होगा तो जो आर्क फॉर्म होगी दैट विल बी इक्वल टू मेजर आर्क। अच्छा उम्मे हानी है हमारे पास, उम्मे हानी टेल मी द फॉर्मूला ऑफ पेरीमीटर ऑफ सेक्टर 8C। उम्मे हानी पेरीमीटर ऑफ सेक्टर का फॉर्मूला बता दो मुझे बस। उम्मे हानी नहीं है शायद, सलीना है, सलीना है सर मैं बता दूं, नहीं, वो सबको करने दो ना, नॉट 8C, 8D, 8D सलीना या 8C उम्मे हानी, अगर माइक ऑन हो रहा है तो जस्ट टेल मी द फॉर्मूला फॉर द पेरीमीटर ऑफ सेक्टर। आदेन है, आदेन 8C, सर आदेन 8D, आदेन आर यू देयर? सर हाँ बोलो, ये कौन है, हु इज दिस? मुर्तुजा मुर्तुजा, चला आप बता रहे? हाँ मुर्तुजा तुम बता दो, 8C, 8C के किधर है सारे? चलो सर वो क्वेश्चन रिपीट कीजिएगा जरा। द क्वेश्चन इज यू जस्ट हैव टू टेल मी द फॉर्मूला फॉर द पेरीमीटर ऑफ सेक्टर, पेरीमीटर ऑफ सेक्टर का फॉर्मूला बता दो बस। सर द पेरीमीटर ऑफ सेक्टर इज आर्क लेंथ प्लस रेडियस प्लस रेडियस प्लस थीटा अपॉन 360 मल्टीप्लाइड बाय 2 पाई। ठीक है, एक और क्वेश्चन का जवाब दे दो, आर्क लेंथ में जो थीटा है इसका एंगल क्या है, इसका यूनिट क्या होना चाहिए, जो थीटा हम यूज कर रहे हैं आर्क लेंथ ऑफ सेक्टर में उसमें थीटा का यूनिट क्या होना चाहिए? डिग्रीज बिकॉज इट डिग्री। रिप्रेजेंट्स एंगल। ठीक, वेरी गुड वेरी गुड, बस ठीक है, विद दैट वी आर वाइंडिंग अप दिस क्लास। एक काम और कर लो जल्दी से, ये फॉर्मूला शीट, ये जो फॉर्मूला वॉल है, आप मेरे ख्याल से यू कैन सी अ साइन ऑफ प्लस, या प्लस का एक साइन नजर आ रहा है तुम लोगों को, ठीक है। तो इसको अभी ऑलमोस्ट 5 मिनट्स है हमारे पास, ठीक है, तो उन 5 मिनट्स में इसको जल्दी से फिल कर लो, जस्ट राइट ऑल द फॉर्मूला, सारे फॉर्मूला लिख दो जो तुम लोग को याद है अभी तक, ठीक है, इंक्लूड दीज टू फॉर्मूलाज एज वेल, आर्क लेंथ और सेक्टर एरिया के भी फॉर्मूलाज को पुट कर दो, और अच्छी सी वॉल बना दो जल्दी से ताकि मैं इसको शेयर कर लूं, ठीक है। थैंक यू वेरी मच फॉर अटेंडिंग द क्लास, इस काम को करके फिर साइन आउट करना, चलो जल्दी से इसको कर लो, चलो शाबाश।
ये पेडलेट आपने शेयर की थी ना? हाँ, ये पेडलेट में दोबारा लिंक शेयर कर देता हूँ, इसका चैट में शेयर कर देता हूँ। शब्बीर, आप बहुत लेट आया, हमने क्लास को वाइंड अप कर दिया, क्लास एंड हो गई हमारी, बस हम लोग से वो सारे फॉर्मूला एक जगह पे लिख रहे हैं। इसकी रिकॉर्डिंग शेयर कर दूंगा मैं, उसको देख लेना अच्छी तरीके से। अभी हम लोग ये काम कर रहे हैं कि वी आर राइटिंग ऑल द फॉर्मूलाज, जितने फॉर्मूलाज हमने इस टॉपिक में किए हैं, वॉल्यूम एंड सर्फेस एरिया ऑफ 3D सॉलिड्स में, ये हम उसको अपनी एक फॉर्मूला शीट बना रहे हैं। तो आप भी स्टार्ट कर दो, और नेक्स्ट टाइम टाइम पे आया करो, तुम बिल्कुल क्लास के एंड में आयो बिल्कुल।